हाउ टू फिक्स Realme 7 ईयरफोन साउंड प्रॉब्लम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का तिकराज यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, अगर आपके जो ईयरफोन या फिर आपके जो हेडफोन्स है वो काम नहीं करे आपके डिवाइस पे, ठीक है, अगर आपको कोई भी इस तरह का प्रॉब्लम, कोई भी इशू आ रहा है, तो आज की इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखें। अगर दोस्तों ईयरफोन आपके फ़ोन पे काम नहीं करते हैं तो दोस्तों आपको साउंड प्रॉब्लम हो सकते हैं, साथ ही साथ आपको साउंड सुनाई नहीं देगा। अगर दोस्तों आप कोई बातचीत करते हैं अपने ईयरफोन के थ्रू, तो दोस्तों उससे भी नहीं हो पाएगा। ठीक है, तो अगर आपको भी इस तरह का कोई भी इशू, कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है, तो आज की इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। और दोस्तों अगर आपका जब म्यूज़िक आप प्ले करते डिवाइस पे, तो वो भी आप दोस्तों ईयरफोन के थ्रू सुन नहीं पा रहे हैं, तो उसको भी कैसे फिक्स करना है मैं आपको पूरा सॉल्यूशन यहाँ पर बताने वाला हूँ ईयरफोन के रिगार्डिंग पर। ठीक है, ईयरफोन या फिर हेडफोन, तो यहाँ पर बात एक ही है। तो आप वीडियो को पूरा देखें, सॉल्यूशन को फॉलो करें, आपका प्रॉब्लम फिक्स्ड हो जाएगा। ठीक है, तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक जरूर करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा, और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको करना क्या होगा, आप अपने मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कीजिए और ईयरफोन को रिप्लग करके देखिए। ठीक है, बाहर पे निकाल लीजिए और एक बार ज़ोर से जो है प्लग करके देखिए। अगर हेडफोन अच्छे से कनेक्ट हो जाएगा तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, आपका साउंड आ जाएगा और आपका ईयरफोन काम कर जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है पहला सॉल्यूशन कर सकते हैं। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए तो ठीक है, अगर नहीं हो पाते तो दोस्तों आप जो है कोई ईयरबड लेके अपने ईयरफोन का जो प्लग होते हैं, ठीक है, जो छेद होते हैं जिसमें आप ईयर हेडफोन जैक प्लग करते हैं, तो उस छेद को जो है आप एक बार साफ़ करके देखें। ठीक है, ईयरबड के थ्रू आप साफ़ करके देखें। अगर दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम है वो साफ़ करने के बाद फिक्स हो जाते हैं तो ठीक है, क्योंकि दोस्तों कभी कभार क्या होते हैं, हेडफोन के जो प्लग होते हैं उसमें काफ़ी ज़्यादा कचरा या फिर डस्ट आप कह सकते हैं, वो सब चले जाते हैं, या फिर कोई कॉपर वायर वगैरह अगर फंस जाते हैं तो दोस्तों प्रॉब्लम आ जाते हैं। ठीक है, तो आपको एक बार साफ़ करके देखना अच्छे से और प्लग करके देखिए अपने ईयरफोन को। तो अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है उसके बाद तो अच्छी बात है, आपका काम बन गया। फिर भी दोस्तों आपने ट्राई करके देखा फिर भी प्रॉब्लम आ रहा है, तो आप ये चेक कीजिए कि आपके ईयरफोन का जो वायर है वो कहीं से भी टूटा हुआ तो नहीं है। अगर कुछ ब्रोकन है तो आपको न्यू ईयरफोन लेके ट्राई करना होगा। ठीक है, तो आप वो कर सकते हैं। तो अगर न्यू ईयरफोन लेते हैं तो आपका प्रॉब्लम डायरेक्टली ही फिक्स हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों अगर आपके फ़ोन पे जो ईयरफोन का प्लग है उसमें अगर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी ख़राबी नहीं है, तो डायरेक्टली न्यू ईयरफोन लेने के बाद वो फिक्स्ड हो जाते हैं। ठीक है, लेकिन दोस्तों मान लीजिए अभी भी आपको प्रॉब्लम आ रहा है, आपने न्यू ईयरफोन लिया है फिर भी आपको अगर प्रॉब्लम आते हैं, तो सेटिंग पर जाए एंड देन आपको साउंड एंड वाइब्रेशन ओपन करना है। उसके बाद आपको मिलेगा यहाँ पर रियल साउंड टेक्नोलॉजी। तो अगर दोस्तों आप ये बटन को यूज़ कर रहे हैं तो इसको बंद कर दीजिए एक बार के लिए, और इन ईयर मॉनिटरिंग इसको भी अगर आप यूज़ करें तो बंद कर दीजिए। ठीक है, तो ये करने के बाद दोस्तों आप डिवाइस को रिस्टार्ट करके दोबारा से ट्राई करके देखिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है प्रॉब्लम को फिक्स्ड कर सकते हैं। और दोस्तों आप ये भी चेक कीजिएगा कि आपके जो डिवाइस है वो अगर किसी ब्लूटूथ डिवाइस के साथ कनेक्टेड है तो आपका ब्लूटूथ वगैरह आप ऑफ कर दीजिए, वरना दोस्तों ईयरफोन पे साउंड नहीं आएगा, ईयरफोन काम नहीं करेगा। ठीक है, तो वो सब आप चेक कर लीजिए और ब्लूटूथ को स्पेशली बंद कर दीजिए। उसके बाद चेक करके देखें, आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। बाय एनी चांस अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पाते हैं तो दोस्तों जाइए सेटिंग पर। उसके बाद आपको मिलेगा यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट, सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लीजिए। जैसे ही सॉफ्टवेयर अपडेट करेगा आपका कंप्लीट प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद भी मान लीजिए आपको प्रॉब्लम अगर आते हैं तो फिर क्या कर सकते हैं। तो दोस्तों आपके पास एक ही ऑप्शन है, टेक्नीशियन के पास जाइए, प्रॉब्लम को सॉल्व आउट कर लीजिए। आपको हार्डवेयरली यह प्रॉब्लम सॉल्व करना होगा। ठीक है, या फिर दोस्तों आप कोई टेक्नीशियन की मदद लेके इसको फिक्स कीजिए। ठीक है, और आप सर्विस सेंटर पर भी जा सकते हैं। तो आज की इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। इतना सॉल्यूशन दोस्तों आपके ईयरफोन या फिर हेडफोन का प्रॉब्लम फिक्स्ड कर देगा। तो आज की इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग।